आज हम बनाएंगे बहुत ही फ़ेमस स्ट्रीट स्टाइल चिनी डोसा की रेसिपी उसके लिए मैंने एक पैन में दो टेबलस्पून ऑयल और एक टेबलस्पून बटर को रखा है बटर थोड़ा सा मेल्ट हो जाए उसके बाद हम उसमें ऐड करेंगे दो मीडियम साइज़ के प्याज एक मीडियम साइज़ कैप्सिकम और अच्छे से उन्हें सौते होने देंगे ताकि वो थोड़े से सॉफ्ट हो जाए अब हम इसमें ऐड करेंगे एक कप कैबेज और उसे भी अच्छे से मिक्स करके सौते होने देंगे अगर आपका मिक्सर थोड़ा ड्राई लगे तो आप उसमें और एक टेबलस्पून ऑयल ऐड कर सकते हैं अब हम इसमें ऐड करेंगे तीन से चार टमाटर और उसी के साथ डालेंगे नमक स्वाद अनुसार और तीन से चार बड़े चम्मच शेजवान सॉस नमक हम थोड़ा सा पहले से कम डालेंगे क्योंकि शेजवान सॉस में भी नमक रहता है एक बड़ी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर एक टीस्पून ग्रीन चिली पेस्ट और एक टीस्पून अदरक की पेस्ट अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे हमें और कोई पानी ऐड नहीं करना है क्योंकि टमाटर का पानी भी निकलेगा जिससे वो अच्छे से कुक हो जाएंगे अब मैंने ऐड किया है एक टेबलस्पून केचप और एक टीस्पून शुगर अब इसे भी मिक्स कर लेंगे अब हम मैशर की मदद से उसे मैश कर लेंगे और यहाँ पे हमारा जो फिलिंग है वो रेडी हो चुका है हमें पूरा मैश नहीं करना है थोड़ा सा बाइट उसमें रहना चाहिए अब मैंने यहाँ पे डोसा का पैन लगाया है अब उसमें मैं डोसा को फैलाऊंगी डोसा के बैटर से हम गोल डोसा बनाएंगे अब मैं उसमें थोड़ा सा बटर डालूंगी और बटर को अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे पूरे डोसा पे हमारी जो फीलिंग हमने बनाई थी उसे हम डालेंगे अब हर इतना बड़ा डोसे पे दो चम्मच फीलिंग ऐड कर सकते हैं अब इस फीलिंग को भी अच्छे से हम स्प्रेड कर लेंगे पूरे डोसा पे अब मैं ऐड करूँगी पनीर और उसके बाद चीज़ अब थोड़ा सा धनिया और अब हम इसे पैन से निकालेंगे पहले सारी साइड्स छुड़ा लेंगे और फिर उसे हम चॉपिंग मोड पे ऐसे ही खुला ही निकालेंगे इस तरह से अब उसे पिज़्ज़ा कटर से हम कट करेंगे और उसे रोल करेंगे अब इस तरह से हमें रोल करना है डोसा जब गर्म हो तभी उसे रोल करें ताकि वो सॉगी ना हो और क्रिस्पी रहे आप देख सकते हैं हमारी फीलिंग भी बाहर नहीं आ रही है और जो फीलिंग है वो हमें ना ना ज़्यादा कम प्रॉपर प्रोपोर्शनेट अमाउंट में ही ऐड करनी है और यहाँ पे हमारा डोसा रेडी हो चुका है जिनी डोसा थैंक यू आज हम बन